अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद नासिर और आप देख रहे हैं इजी इलेक्ट्रॉनिक्स। तो दोस्तों ये मेरे पास एक ऊपर है, ठीक है। आज की वीडियो में हम इसको रिपेयर करना सीखेंगे। तो दोस्तों बेसिकली इसको फॉल्ट ये है कि ये मैंने इसको ऑक्स की लीड लगाई है, लेकिन ये इसकी ग्राम नहीं आ रही, ठीक है। ये आप देख सकते हैं आवाज़ नहीं आ रही इसकी, ठीक है। ये ऑन है लेकिन इसकी आवाज़ नहीं आ रही। तो सबसे पहले मैं इसके स्क्रू ओपन कर लेता हूँ और देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है और उसका फॉल्ट सॉल्व करते हैं। तो ये मैंने स्क्रू इसके ओपन कर लिए हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये इसकी सबसे पहले हम ग्राम चेक करते हैं कि इसकी ग्राम जो है ना वो आ रही है या नहीं आ रही, इसकी आईसी ठीक है या नहीं ठीक। तो ये आप दोस्तों देख सकते हैं कि ग्राम जो है ना इसकी वो आ रही है, ठीक है। इसके अंदर जो स्पीकर लगा हुआ है ये उसकी ग्राम है, ठीक है। और ये जो इसके बाहर वाला स्पीकर है ना उसकी ग्राम है, ठीक है। यानी कि आईसी जो है ना इसके वो ठीक है, ठीक है। तो अब हम दोस्तों इसकी वॉल्यूम वाली साइड पे जैक वाली साइड पे चेक करते हैं ग्राम इसकी आ रही है। तो ये हम देख सकते हैं ये इसकी जो वॉल्यूम वाली वायर है ना, तो यहाँ पे भी इसकी ग्राम जो है ना आ रही है। इसका मतलब है हमारा जो सर्किट है ना वो बिल्कुल ओके है, सर्किट में कोई किसी किस्म का फॉल्ट नहीं है। तो इसके बाद जो है ना ये वॉल्यूम है इसके ऊपर लगा हुआ, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। तो ये वॉल्यूम इसका ख़राब है, तो हम इसको वॉल्यूम को खोल लेते हैं। अच्छा तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये जब मैं वॉल्यूम के दोनों पॉइंट्स जो आपस में जोड़ता हूँ, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि वहाँ जो है ना मेरी ग्राम वो इधर आ रही है, ठीक है, ऑक्स पिन पे। तो ये वॉल्यूम मैं उतार लेता हूँ और इस वॉल्यूम की जगह पे ये न्यू वॉल्यूम जो है ना ये मैं इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। तो काबी की मदद से ये वॉल्यूम मैं उतार लेता हूँ और ये वॉल्यूम इसमें इंस्टॉल करता हूँ। लिया ये आप देख सकते हैं। अब इसकी जगह पे ये न्यू वॉल्यूम जो है ना वो मैं इंस्टॉल करूँगा इसके अंदर, ठीक है। तो अब मैं काबी की मदद से जो है ना इसको फोल्ड कर दूँगा। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक लाजमी किया करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो ये दोस्तों हमारा वॉल्यूम जो है ना ओके हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको इसकी टेस्टिंग करवाता हूँ। चला चला ये कुरान तो नसीहत सो जो चाहे अपने ये दोस्तों बूफर हमारा ओके हो चुका है, ठीक है। अब हम इसकी जो है ना फिटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं इसके जल्दी से स्क्रू लगा लेता हूँ, हमारा ठीक है। परवरदिगार और इसकी जो है ना मैं फिटिंग कर लेता हूँ। तुम्हारे साथ के लोग कभी 2/3 रात के करीब और कभी आधी रात और कभी तिहाई रात क़याम किया करते हो। वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन्नहार अलिम अन लन तुहसू फताब अलैकुम फक़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन। और अल्लाह रात और दिन का अंदाजा रखता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का काम आपने करवाना हो, ठीक है, तो हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान है बुच्चे की में, ज़िला ननकाना साहब, बुचियाने रोड पे, महला गुलाम नबी पार्क में। तो आप काम करवा सकते हैं, किसी किस्म का इलेक्ट्रॉनिक्स का काम हो तो आप करवा सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।